वेरी गुड मॉर्निंग डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर सचिन कुशवाहा आज के वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन स्पॉन्जिया टोस्टा के बारे में। दोस्तों, स्पॉन्जिया टोस्टा ऐसे पेशेंटों के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है जहां पे ट्यूबरकुलर डायथेसिस देखने को मिलता है। ट्यूबरकुलर डायथेसिस को अगर आपको समझना है तो आप स्पॉन्जिया टोस्टा को पढ़ सकते हैं और मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। दोस्तों, ये मेडिसिन वैसे तो सब में काम करती है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, बट मोस्टली ये वुमेन एंड चिल्ड्रंस में जो है काम बहुत बढ़िया करती है। इसके अलावा गॉइटर यानी हाइपोथायराइडिज्म के केस में, जहाँ पे जो थायराइड ग्लैंड है वो बहुत ज़्यादा जो है उसमें सूजन आ जाती है, तो इस केस में भी स्पॉन्जिया टोस्टा बहुत बढ़िया वर्क करती है। इसके अलावा अगर हम बात करें कफ की कंडीशन में, ऐसा कफ जो ड्राई हो बिल्कुल, और उसमें एग्रावेशन हमें कब देखने को मिलेगा? एग्रावेशन हमें देखने को मिलेगा जब पेशेंट जो है सोता है तो उसे सफोकेशन होने लगता है, सांस लेने में दिक्कत होने लगती है और खांसी और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस प्रकार की समस्या में स्पॉन्जिया टोस्टा काम करती है। इसके अलावा हमें जो रेस्पिरेटरी सफोकेशन देखने को मिल रहा है, इतना ज़्यादा सफोकेशन होता है कि पेशेंट को ये लग रहा है कि वो एक स्पंज से जो है सांस ले रहा है, बहुत ज़्यादा सांस लेने में दिक्कत होती है। तो यहाँ पे स्पॉन्जिया टोस्टा काम करती है। हमें यहाँ रेस्पिरेशन डिफ़िकल्टी के साथ बहुत ज़्यादा जो है पैल्पिटेशन जो है हार्ट में देखने को मिलेगा। पेशेंट की धड़कन जो है बहुत तेज़ बढ़ जाएगी। इसके अलावा एंजाइना पेक्टोरिस यानी सीने में दर्द, लेफ़्ट साइडेड जो रेडिएट होता है, इस प्रकार के दर्द को हम एंजाइना पेक्टोरिस कहते हैं। तो इस कंडीशन में भी स्पॉन्जिया टोस्टा बहुत ही बढ़िया काम करती है। लेकिन अगर हम बात करें कि इसका जो मेन एक्शन वो थायराइड ग्लैंड में, रेस्पिरेटरी में हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा ऑर्काइटिस की कंडीशन में, जहाँ इन्फ्लामेशन इन द टेस्टिस हो जाता है, तो उस कंडीशन में भी जो है स्पॉन्जिया टोस्टा बहुत ही अच्छा वर्क करती है। इसके अलावा सप्रेस्ड गोनोरिया अगर हिस्ट्री में है और उसके कारण कंप्लेन हो रही है, तो वहाँ पे भी जो है स्पॉन्जिया टोस्टा वर्क कर सकती है। अगर खांसी किसी पेशेंट में आ रही है और एकोनाइट और हेपरसल्फ आपने प्रिस्क्राइब किया है और पेशेंट का कफ पूरे तरीके से सूख गया है, तो यहाँ पे फिर आकर इंडिकेट हो रही है हमारी मेडिसिन स्पॉन्जिया टोस्टा। बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है और जो खांसी की कॉमन ट्रबल है वहाँ पे बहुत बढ़िया वर्क करती है। और अगर हम कंपैरिजन की बात करें तो आप लैकेसिस होम्योपैथिक मेडिसिन है, जिसमें जो है एग्रावेशन आपको देखने को मिलता है कब? ड्यूरिंग स्लीप। तो दोनों का कंपैरिजन हो सकता है। इसके अलावा आयोडम है, आयोडम भी थायराइड ग्लैंड में बहुत बढ़िया वर्क करती है, तो उससे भी हमारा कंपैरिजन यहाँ पे स्पॉन्जिया टोस्टा से होता है। तो दोस्तों, आज हमने डिस्कस किया स्पॉन्जिया टोस्टा होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। इसी प्रकार के वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँगा। आपको किसी प्रकार की समस्या हो तो आप पहले डॉक्टर से दिखाएं, पर्सनल कंसल्टेशन करें, उसके बाद ही मेडिसिन लें। हमारे वीडियोस केवल आपको जागरूक करने के पर्पज़ से बनाए जाते हैं। आपको किसी प्रकार का भी सवाल हो ज़रूर कमेंट करें, मेरे वीडियोस को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं इसी प्रकार के वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।